गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आज मेरे घर में कोई नहीं है, सारे के सारे गाँव गया है। तो फ्रेंड मैं घर पे अकेला हूँ, तो मेरे घर का सारा काम मुझे करना पड़ेगा और मेरे के लिए खाना भी मुझे ही बनाना पड़ेगा। तो चलो फ्रेंड, मैं एक दिन मेरे घर में क्या क्या करता हूँ सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, ये मेरा ब्रेकफास्ट है, ये कुकुम्बर है, ये बनाना है। आप लोग फ्रेंड क्या ब्रेकफास्ट करते हो ये ज़रूर कमेंट करके बताना। फ्रेंड्स, अभी दिन के 12 बज रहे, तो मेरा खाने का टाइम हो गया लंच का। तो मैं आज चावल बनाऊंगा। तो चावल के लिए मैंने लिया है फ्रेंड, एक कटोरा चावल लिया है और इसको प्रेशर कुकर में बनाऊंगा। कैसे बनाते हो आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स, मैंने चावल धो के दे दिया है प्रेशर कुकर में। अभी एक कटोरा चावल के साथ एक कटोरा पानी और एक चौथाई पानी दे दूंगा और एक कटोरा का। फ्रेंड्स, प्रेशर कुकर में खाना चढ़ा दिया है, चावल हो रहा है। तो अभी मैं नहा लूँगा और नहाने से पहले मैं अभी घर का पोछा लगा लूँगा। तो चलो फ्रेंड्स, अभी थोड़ा सा डेटॉल, फ्रेंड्स अभी मैं घर का पोछा लगा लिया है। अभी मैं नहाने जाऊंगा, नहाने के बाद आके मैं खाना बनाऊंगा। खाना तो चावल हो गया है, आज सीधा साधा खाना खाऊंगा, बहुत ही हेल्दी खाना खाऊंगा। तो चलो फ्रेंड, मैं नहा के आता हूँ, उसके बाद खाना खाऊंगा। फ्रेंड, तो मैं अभी नहा के आ गया हूँ। तो चलो फ्रेंड, देखते आज मैं एक यूनिक सा फूड खाऊंगा जो आप लोग शायद नहीं खाए होंगे। तो चलो देखते हैं कि यूनिक फूड कौन सा है। आधे घंटे बाद खुल रहा हो, देखो राइस कैसा हुआ है। ये देखो फ्रेंड, राइस कितना अच्छा हुआ है। देखो फ्रेंड्स, इसे पहचानते हो, ये टर्मरिक है फ्रेंड, इससे आज खाऊंगा मैं। फ्रेंड्स, बचपन में हमारी मम्मी ऐसा फूड बहुत खिलाती थी, बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं यहाँ पे सिर्फ चिली नहीं लिया है, आप लोग चाहे तो ज़्यादा चिली भी ले सकते हो। तो फ्रेंड, खाना स्टार्ट करते हैं। हल्दी का स्मेल आ रहा है फ्रेंड। गरम गरम राइस के साथ खाने में बहुत मज़ा लगता है।
फ्रेंड, टर्मरिक खाना वैसे भी शरीर के लिए बहुत ही अच्छा है। फ्रेंड्स, अभी बज रहा है